बेआईन एस कप सिरप कारोबार जड़े गिरफ। दिनक दिन सारा राज्य में बेआईन निशा कारोबार बढ़िबारे लगी। प्रति पुलिस तत्परता देखाई बरगड़ एसपी निर्देशगत क्रमे 14 जनवरी दिन एक स्वतंत्र टीम गठन कर पदमपुर पुलिस और पदमपुर अबकारी कर्मचारी मानकर मिलित उद्यम चढ़ाऊ कर अभियुक्त को धरिबारे सफल होईछि। प्राप्त सूचना अनुसार गाइसिलेट ब्लॉक बिलकुलियारी ग्रामर 41 वर्षीय कौतुक बगर्ती बोली जनापड़ी। चढ़ाऊ समय अभियुक्त पाखर 1440 बोतल कप सिरप, गोटे मैग्रोमैक्स कीपैड मोबाइल, गोटे रेडमी मोबाइल, 500 टंका नगद सहित ओडी 02G 1475 नंबर विशिष्ट गोटे महिंद्रा स्कॉर्पियो गाड़ी जबत करिछि पुलिस। पदमपुर पीएस केस नंबर 814/1/2022 US 21B 2529 एनडीपीएस एक्टर रे एक मामला रुजु करी अभियुक्त को कोर्ट चालाना करा जायछि। पदमपुर अबकारी विभाग एसआई प्रकाश पात्र, एएसआई ई मोहम्मद, हाविलदार पीएन साहू, C103 नारायण साहू, अबकारी आईसी हेमकांत सुना, प्रशांत बाग और अमित दी प्रमुख ए बेआईन कप सिरप चोरा चालाना चढ़ाऊ बेले उपस्थित थिले। बरगढ़ कुनुस साईं रिपोर्ट, SBN न्यूज ओडिया।